देखिए, आज दिनांक 20 जनवरी को थाना गुंगचाई में एक नकली कफ सिरप बनाने वाली फैक्ट्री का भांडाफोड़ किया गया है, जिसमें एक व्यक्ति जिसका नाम सुरेश कुमार है, उसको गिरफ्तार किया गया है। यह व्यक्ति एक झोला छाप डॉक्टर है, जो अपने ही घर के कंपाउंड में नकली दवाएं बनाता था। इसके पास से 340 टॉपेक्स गोल्ड एवं 35 कोयोरेक्स टी इस नाम की दवाइयां बरामद हुई हैं और बहुत सारी लगभग 500 खाली शीशियां, इस पे लगाने वाले रैपर और इसमें मिलाए जाने वाले नकली इथेनॉल और जो सिरप और चीनी का सीरा इसके यहाँ से बरामद किया गया है। इन तीनों को मिक्स करके कुछ लोकल दुकानों पे ही सप्लाई करता था और इसको कुछ नशीली पदार्थ इसमें डाला जाता था, जिसका प्रयोग संभवतः नशे के लिए किया जाता था। इसको गुंचई पुलिस द्वारा गिरफ्तार किया गया है और आगे जेल भेजकर कठोर विधिक कार्रवाई की जाएगी। क्या निकलता है? इसके द्वारा बताया गया है कि 2003 में सिटी अस्पताल पीलीभीत में कंपाउंडरी की नौकरी करता था, तो वहाँ पे इसको छोटा मोटा कुछ ज्ञान हुआ। उसके बाद से इसने लगभग 1 साल से ये कार्य कर रहा है, जिसमें नकली दवाइयाँ ये अपने ही घर पे छोटे ही स्केल पे कर रहा है, परंतु ये बहुत हानिकारक है और लोगों के सेहत और तबीयत का खिलवाड़ का एक तरीका है। जो लोग इसको असली दवाई समझ के खरीदते होंगे, उनके लिए तो बहुत ही ज़्यादा घातक और जानलेवा सिद्ध है। सर, जिनका स्टोरों पे तो गिरफ्तार करना है। देखिए, इसके नेटवर्क को खंगाला जा रहा है और जो जो इसके नेटवर्क में आएंगे, जहाँ जहाँ सप्लाई किया जाता होगा, जो लोग आपराधिक कृत्य में शामिल होंगे, उन सबका नाम शामिल करके मुकदमे में उनके विरुद्ध कठोर कार्रवाई की जाएगी। कितना पढ़ा है? पढ़ा लिखा तो नहीं है ये, कोई डिग्री विग्री नहीं है इसके पास। यूट्यूब से सीखा है। इसके द्वारा ये बताया गया कि यूट्यूब से देख के इसने इस प्रकार की चीज़ सीखी है और वहीं से जो कच्चा पक्का ज्ञान है उसी को इसने प्रयोग करके पैसा कमाने के लिए कार्य किया। थैंक यू। एबीपी गंगा, खबर आपकी, जुबान आपकी।